ऑलराइट, हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग। मेरा नाम है सुभान और आप सभी लोग देख रहे हैं टेक्निकल सुभान यूट्यूब चैनल। तो ये एक एसएसडी हमने मंगाएंगे क्रिएशन की और इसको भी अपन लोग ओपन कर लेंगे। और यहाँ पर मैं अभी वॉइस रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो इसको थोड़ा इग्नोर मारो। और ये अपन लोग निकाल लिया अपनी रैम, ठीक है। ये है रैम क्रिएशन की तरफ से 16 GB की। और ये इसके अंदर जो से एक एक्सपेरिमेंट भी है, समझ लो। और एक्सपेरिमेंट क्या है मैं आपको वीडियो के एंड में बताऊँगा, ठीक। अभी फ़िलहाल के लिए इसको अपन लोग ओपन कर लेंगे, ठीक है। ये एक यहाँ पर निकल गया, इसको फिट करना है। वैसे अभी फ़िलहाल के लिए इसको छोड़ते हैं। और चलो, ये अपना जो सामान है इसके लिए आपको सिर्फ ये ऐसे जो टूल्स है एक रिक्वायर्ड रहेगा। तो जस्ट आपको मैं ये वाला पेन ले रहा हूँ एंड अभी अपन लोग लैपटॉप को ओपन कर लेंगे। पूरी तरीके से लैपटॉप को ओपन करना है अपने को। मैं सारा का सारा अभी यहाँ पर ओपन कर लूँगा, ठीक है। ओके, तो अभी यहाँ पर आप लोगों को एक और एक चीज़ जो मेरे को बताना था कि ये वाला जो स्क्रू है इसको आपको खोलना पड़ेगा। सबसे पहले आप इसको खोल दो, कि जैसे कि मैं अभी खोल रहा हूँ यहाँ पर। और मतलब मैं अकेला ही हूँ अभी यहाँ पर शूट के लिए। तो यहाँ पर मेरे को जस्ट एक सेकंड, तो मैं ये निकाल दिया यहाँ पर और मैं इधर डाल दिया। तो आपको यहाँ पर आपने जो भी इंसर्ट किया हुआ, जैसे मैं यहाँ पर हार्ड डिस्क लगाता हूँ तो मैं उसको निकाल दूंगा यहाँ पर। तो अभी मैं उसका वो भी प्रोसेस बताऊंगा कि वो आपको कैसे करना है, राइट। तो अभी यहाँ पर ये अपन लोगों ने तो खोल लिया, लेकिन अब अपने को ये वाला निकालना है। सो अभी अपन लोगों को मैं मेनली ऐसे करके निकाल लेते। तो ये अपने हार्ड डिस्क का भी अपने को निकाल दे। तो मैं इसको जो है निकाल लिया। और ये अपने हार्ड डिस्क है, आपके पास जो है कुछ और भी रह सकता है, जैसे कि कुछ और केबल रहना, तो उसके लिए आपको बटन मिलेगा यहाँ पर। तो उसकी वो टेंशन वाली बात नहीं है, ठीक है। तो अभी मेरे को जो है पूरे जो है नट्स वगैरह सब खोलना है अभी, ठीक है। अभी मैं ये सारे खोल दूँगा। ये एज ए कंप्यूटर हार्डवेयर का जो कोर्स है उसका पार्ट बनेगा इन फ्यूचर। फ़िलहाल के लिए तो मैं इसे वीडियो के टाइप में अपलोड कर रहा हूँ। लेकिन हाँ, रैम के मामले में मैं आपको कैसे खोलना क्या है, यानी लैपटॉप के इसमें जो फ्यूचर में जो हम लोग हार्डवेयर सीरीज़ ले गए उसके अंदर ये इंक्लूड करूँ, ठीक। और जो आजकल के जो यूट्यूबर लोग हों वो मतलब क्या उतना बराबर में एक्सप्लेन नहीं कर रहे कि हार्डवेयर को कैसे क्या ट्रबल शूट करना है। तो हम उसके ऊपर भी मेनली फोकस करेंगे कि आपको ये सारे चीज़ें आपको पता चलना चाहिए, ठीक है। वैसे अभी ये अपना ओपन हो गया, ठीक है। कभी कभार क्या होता है, स्क्रूज जो है सो खाली घूमते रहते हैं, तो आपको थोड़ा सा कर्व करके निकालना है, ठीक है। अब जैसे यहाँ पर भी वैसे हो तो थोड़ा सा कर्व कर दो तो ये हो जाएगा, ठीक है। आपको जस्ट बेंड करना है अपने हाथ को या फिर अपने स्क्रू टिप को, ऐसे। अब ऐसा है ना, ऐसे करना पड़ेगा, ठीक है। तो हाँ, तो ये हो जाएगा, ठीक। अभी यहाँ पर एक और फोटोग्राफी है। तो मेनली अभी आप लोग जो बिगिनर लोग हैं वो लोगों के लिए तो ये वीडियो मतलब क्या रैम कैसे निकालना वो तो एकदम समझ में आ जाएगी। लेकिन जो एक्चुअल जो A+ ऐसी जो प्रिपरेशन कर रहे या फिर जो कंप्यूटर इंजीनियरिंग कर रहे हैं उन लोगों के लिए काफ़ी वरदान मिलने वाला है ये वाला वीडियो, ठीक है। ये वीडियो में मतलब मैं आपको उतनी डिटेल तो नहीं बताऊँगा, लेकिन हाँ, आपको ऐसा भी नहीं करूँगा कि कुछ नहीं है वैसा, ठीक। अब यहाँ पर मैं टूल किट से एक और ये वाला निकाल रहा हूँ, ठीक। ये वाला, ये ठीक है। हाँ, थोड़ा बीच में रुकना पड़ा, ठीक। तो ये वाला आपको लेना है। एंड मैं अभी मेनली ट्राई करूँगा कॉर्नर से एजेस इसको पहले पलटा लेता हूँ और इसको ओपन कर लेता हूँ मैं, ठीक। ओपन करने के बाद आपको जस्ट मेनली यहाँ पर सिर्फ ऐसा करना है, ठीक। ऐसा करते करते आपका ये पूरा खुल जाएगा, ठीक। ठीक, तो अब इतना खुल गया। अभी मैं क्या करूँगा, इसको पलटा लूँगा ताकि प्रॉपर वे से पूरा निकल जाए। अभी ये इतना तो निकल गया, ठीक है। इतना एक ही इसमें निकल गया तो भी आपको कोई टेंशन वाली बात नहीं है। ठीक, तो अब यहाँ पर देखो इसके अंदर काफ़ी डस्ट भी निकलने वाली है, ठीक है। तो उसके लिए भी तैयार रहो। ओके, तो ये सारा का सारा ओपन हो गया, इसका ताम झाम पूरा निकल गया, ठीक है। ये एडजस्ट तक करना और
फिर उसके बाद आप अपने हाथों से भी कर ले सकते हो, वो आपको ईजी हो जाएगा। ठीक है, तो ये हो गया अपना पूरा ये ओपन। ठीक है, अब अपन थोड़ा सा यहाँ पर क्लीन भी कर लेंगे। मैं थोड़ा ब्रश चेक कर ले तो अपने पास है या नहीं है। अपने को ब्रश नहीं मिल रहा, यहाँ देख लो डस्ट काफ़ी ज़्यादा जम गई है। और तो अभी यहाँ अपन लोग डस्ट को पहले सॉरी, तो अभी अपन लोग डस्ट को पहले क्लीन कर लेंगे अभी अपन लोग। ठीक है, तो उसके लिए मैं ब्रश ले रहा हूँ। ओके, तो ये थोड़ा क्या रफ ब्रश है, लेकिन और एक हमने स्मूथ वाला भी एक ले लिया है, तो दो भी हो गए, एक ब्रश कराना भी और एक साफ सफाई वाला ब्रश मिल जाएगा। तो अभी अपन लोग को यहाँ पर देखना है भाई, फैन पे जो है अपने को थोड़ा इशू है, तो अपन इसको तो ये काफ़ी अच्छे तरीके से क्लीन भी हो रहा है यहाँ पर। ठीक है, कितने जमीन हो तो अभी ये तो हो गया अपना यहाँ पर। ठीक है, और अभी ये वाला जो था इसको मैं थोड़ा और जो सोचा रिवर्स में करूँगा ताकि ये पूरा अच्छे तरीके से पूरा डस्ट निकल जाए। ठीक है, तो अब हो गया, ये है अपनी रैम। ठीक है, अब अपने को जैसे इसको निकालना है। ठीक है, तो जस्ट गिव मी अ मोमेंट। ये हो गई अपनी रैम निकल गई यहाँ पर। और ये सैमसंग की थी ये वाली रैम। ठीक है, इसके ऊपर 3 मेगाहर्ट्ज़ से तो नहीं दिया। तो यहाँ पर देख लो ये क्रीशर की मंगाया हमने। ठीक, तो हाँ सैमसंग पे अभी फिलहाल के लिए तो हटा रहा हूँ मैं। और अब इसको इंसर्ट करना है अपने को। ठीक, यहाँ पर ऐसे करना है आपको। ठीक है, ये तो मैं तो उसको निकाल दिया, आपको जस्ट ऐसे प्रेस करके इसको ये से ढकलने के बाद हो जाएगा वो। अब मैं जो है इसको यहाँ पर इसको जो है फिट कर दिया है ना। अब आपको इसको नीचे की तरफ ढकलना रहेगा। ठीक है, कभी कभार ये ऐसे होल्ड कर देगा, तो आपको जैसे मेनली ट्राई करना है कि ये जो है इसको ऐसा हटाए और ढकल दे पीछे। ठीक है, तो जस्ट मेरे को 1 सेकंड करने दो। ठीक है, ये वाली आवाज़ आपको आनी चाहिए। ठीक है, ये हो गया अपना अब ताम झाम पूरा कंप्लीट। ठीक है, ये हो गया रैम का भी पूरा निकाल दिया अपन। अभी थोड़ा सा अपन लोग क्लीन कर लेंगे फॉर द मेंटेनेंस पर्पस। ठीक है, तो ये हो गया अपना क्लीनिंग कंपनी मैनेजर। ठीक है, वैसे तो आप इसको खोल के करना पड़ेगा आपको, लेकिन मैं यहाँ पर फिलहाल के लिए करके खुश हूँ। और चलो, तो अभी इसका तामझाम जो भी अब सब बंद करते हैं। इसे अभी नहीं लगाना है, इसे अब भूल जाओ। ठीक है, ये हमारा कैमरामैन नशे करके आया हुआ है। ठीक है, तो ये हो गया यहाँ पर। अभी अपने को लगाना है डब्बा, कुछ भी इस तरह नहीं कर रहे ना अपन लोग, ये सारी चीज़ अपन लोगों को नोट डाउन करके रखना है। ठीक है, तो अभी अपन लोगों को यहाँ पर भी थोड़ा सा तामझाम देखना है कि भाई अपने को डस्ट हुए तो नहीं है ना। ठीक है, यहाँ पर देखो डस्ट है, तो अभी अपन लोग ऐसे मोटे वाले से आप लोग करोगे तो ये ब्रश टाइप में काम करेगा। ये देखो कितना डस्ट निकल रहा है यहाँ पर। यहाँ से भी थोड़ा सा तो यहाँ पर लोगों ने अच्छा खासा क्लीन कर दिया यहाँ। ठीक है, तो ये हो गया पूरा क्लीन। ठीक है, अब ये क्या है, अपने को प्रॉब्लम बाकी दूसरों में तो नहीं आएगी, लेकिन अपन लोगों ने एक काम क्या करे कर दो। यहाँ देखो ये पूरा डस्ट यहाँ पर डाल दिया। तो ठीक है, अब ये हो गया यहाँ पर। अभी अपन लोगों को इसको लगाना है, बंद करना है। ठीक है, ठीक है, आप प्रॉपर पूरी तरह से आपके हिसाब से देख लो कि ये कैसे फिट हो रहा है। ठीक है, ऐसे फिट हो गया। और ये मेनली क्या है, कॉलेज स्टूडेंट्स के लिए जो कि अफोर्ड नहीं कर सकते किसी रिपेयरिंग वाले को बुला के फिट करना। तो अब जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो कि ये अब उन्होंने फिट कर दिया यहाँ पर।
अब अपन लोगों को हर वो चीज़ फिट करना है। तो सबसे पहली चीज़ अपन लोगों को जो करना है वो इसको हार्ड डिस्क को अपन लोगों को इंसर्ट करना। ठीक, अब ये हो गई इंसर्ट। अब आपको जो है पूरे स्क्रूज लगा देना है। तो मैं स्क्रू लगाने के बाद आपको वीडियो में मिलता हूँ। ठीक है, ऑलराइट। सो यहाँ पर अभी अपन लोगों का काम पूरा कंप्लीट। तो मैं जो है ज़रा, अरे एक स्क्रू मिस हो गया क्या, एक सेकेंड, गेम में मूवमेंट, हाँ यहाँ पर का मिस हो गया। आपको मेनली चेक करना है कि आप लोग जो है ये सारे चीज़ें प्रॉपर वे से फिट करो। ठीक है, तो अभी यहाँ पर ये तो हो गया पूरा फिट। ओके, तो अभी अपन लोग इसको करना है। ठीक, तो इसको अभी अपन लोग करते हैं ओपन, थोड़ा यहाँ पर भी साफ सफाई। ठीक है, तो ये साफ़ हो गया। अभी वो करना है ऑन इसको। ठीक है, तो ओके, तो ये रैम हमें क्या सीन है, थोड़ा लेट होगा शायद बुक, मेरे को जो सीन लिखना पड़ेगा, लाइट वगैरह भी कम करना पड़ेगा इसका। तो एट दी एंड गाइस ऐसा हुआ सीन के मतलब ये वर्क ही नहीं हुआ क्योंकि रैम जो है सो थोड़ी भी सपोर्ट नहीं कर रही थी या फिर कुछ और ही इशू आया उसके अंदर, तो इस वजह से वर्क नहीं करी। बाकी तो आपको तरीक़ा तो पता चल गया। मैं अलग अलग वे से भी इसको ट्रबल शूट करने का ट्राई कर रहा था। तो बस यहीं तक का था वीडियो। जल्दी से लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करो और ये एक्सपेरिमेंट जो है नेक्स्ट वीडियो आपको समझ में आ जाएगी।